अगर मैं कहूं कि एक ऐसा जीव है जिसके पास दिमाग भी नहीं, लेकिन फिर भी वो पजल सॉल्व कर लेता है, यकीन करोगे? अर्थ पर एक मिस्टीरियस क्रीचर पाया जाता है, स्लाइम मोल्ड, जिसे साइंटिस्ट्स नेचर का लिविंग कंप्यूटर कहते हैं। शौक ये है कि इसमें ब्रेन नहीं होता, ना नर्व्स, फिर भी ये कॉम्प्लेक्स मेजेस सॉल्व कर सकता है। जापान में एक्सपेरिमेंट हुआ। साइंटिस्ट ने एक मेज बनाया जिसमें 2 जगह फूड रखा और स्लाइम मोल्ड ने परफेक्ट शॉर्टेस्ट पाथ ढूंढ लिया, बिल्कुल ट्रेन रूट्स की तरह। और तो और ये क्रीचर अपने पिछले एक्सपीरियंसेस रिमेंबर भी कर सकता है, जबकि इसके पास मेमोरी सिस्टम भी नहीं। साइंटिस्ट का मानना है कि ये चीज यूनिवर्स की सबसे वियर्ड इंटेलिजेंस हो सकती है।